खुसूसियत के साथ हज़रत सैयद फजलुर रहमान साहब क़िबला तशरीफ़ फरमा और बाबे मिंबर व मेहराब अइम्मा अहले सुन्नत हफाज़े किराम तशरीफ़ फरमा सामईन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु। अल फातिहा इला हज़रत रूहिन नबी करीम अलैहि तहय्यतु व तस्लीम। وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بحق لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم। الحمد لله الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم امن تذكري جيراني بذي سلمي مزجت دمعا جرى من مقله بدمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحاب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وازلفت الجنة للمتقين وقال تعالى في مقام اخر يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين او كما قال الله تبارك وتعالى في القران الكريم والفرقان الحميد صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الامين المتين الامي الكريم الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والآمنين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين। हम पे अहमद का हो साया, हम पे अशरफ़ का करम, सईदी मुख्तार अशरफ बासफ़ा के वास्ते। ऐ अशरफ़ ज़माना ज़माने मदद नुमा, दर हाय बस्तरा ज़े कलीदे करम कुशा, सरवरा शाहा करीमा दस्तगीरा अशरफा, हुरमते रूहे पयंबर यक नज़र कुन सुए माँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए तमाम तारीफ़ें हैं, तमाम खूबियाँ हैं। मेरा अल्लाह सारी कायनात का खालिक है और हर चीज़ का हकीकी मालिक है। जिसके पास जो कुछ है, ख्वाह वो इज़्ज़त हो, शोहरत हो, दौलत हो, जान हो, माल हो, हर चीज़ का हकीकी मालिक अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। वो हमेशा से है, हमेशा रहेगा। उसको कभी मौत नहीं आनी, उसको कभी नींद नहीं आती, बल्कि उसको कभी ऊंघ भी नहीं आती। तमाम तारीफें उसी को ज़ेबा है। उसने हमें और आपको मोहम्मद मुस्तफ़ा जैसी अजीम नेमत अता फरमाई है। सलातो सलाम नबियों की जमात पर, बिलखसूस इमामुल अंबिया वल मुरसलीन की ज़ाते अक्दस पर, कि अल्लाह पाक ने हमारे और आपके नबी को तमाम नबियों का सैयदो सरदार फरमाया है। आइए हुसूल रहमत व बरकत के लिए, अपनी सआदत समझते हुए, अपनी आखिरत के लिए नजात का जरिया बनाने के लिए बावाज़े बुलंद और शरीफ का नजराना पेश फरमाएं। पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना नबीना मौलाना व मलजाना मोहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मोहम्मद सलातन तुनजी नबीहा मिन जमीअल अहवाली वल आफात व तक़दी लना बिहा जमीअल हाजात व तुताहिरुना बिहा मिन जमीअस सय्यिआत व तरफ़ऊना बिहा इंदका अला दराजात व तुबल्लिगुना बिहा अक्सल गायात।
من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك قريب مجيب الدعوات وأنت على كل شيء قدير واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا نبوی میں علوی فصل بطولی گلشن حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا تو حسینی حسنی کیوں نہ محی الدین ہو اے خضر مجمع بحرین ہے دریا تیرا کیوں نہ قاسم ہو کہ تو ابن ابی القاسم ہے کیوں نہ قادر ہو کہ مختار ہے بابا تیرا قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا مصطفیٰ کے تنے بے سایہ کا سایہ دیکھا مصطفیٰ کے تنے بے سایہ کا سایہ دیکھا جس نے دیکھا میری جان جلوے زیبہ تیرا ابن زہرا کو مبارک ہو عروس قدرت قادری پائیں تصدق میرے دولہا تیرا تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا مجھ کو رسوا بھی اگر کوئی کہے گا تو یوں ہی کہ وہی نہ وہ رضا بندے رسوا تیرا میری قسمت کی قسم کھائیں سگانے بغداد ہند میں بھی ہوں تو دیتا رہوں پہرا تیرا ہیں رضا یوں نہ بلک تو نہیں جید تو نہ ہو سیدے جیدے ہر دہر ہے مولا تیرا فخر آقا میں رضا اور بھی ایک نظم رفیع چل لکھا لائیں سنا خانوں میں چہرہ تیرا ہم قادری ہیں شکر ہے رب قدیر کا دامن ہے ہمارے ہاتھ میں پیران پیر کا اللہ پاک کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اپنی مصروف ترین زندگی میں سے چند گھنٹے اللہ اس کے رسول کا ذکر کرنے اور سننے کے لیے عطا فرمائے اور ہمیں یہ توفیق بخشی کہ ہم اللہ اس کے رسول کی باتیں نظم اور نثر میں اور اس کے محبوبوں کی باتیں نظم اور نثر میں سماعت کر رہے ہیں۔ بڑی دیر سے آپ حضرات الگ الگ پھولوں کی خوشبو محسوس کر رہے تھے اور الگ الگ لہجوں سے آپ کا تعارف ہو رہا تھا۔ اللہ پاک تمام پڑھنے والوں کو بامراد فرمائے اور مزید آواز میں کشش اور نیت میں اخلاص نصیب فرمائے۔ برادران ملت اسلامیہ، اس مبارک اور مسعود محفل کو شہنشاہ بغداد پیران پیر روشن ضمیر قطب ربانی شاہباز لامکانی قندیل نورانی محبوب سبحانی پیر لاسانی سیدنا شیخ ابو محمد سید عبد القادر جیلانی المعروف سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نسبت حاصل ہے۔ ماشاءاللہ محفل کو سجانے والوں نے باہر کے واتاورن سے اندر کا واتاورن بالکل تبدیل کر دیا ہے۔ پنڈال کے باہر جاتے ہیں تو سردی محسوس ہوتی ہے اور جو جتنا اسٹیج سے قریب ہوتا ہے اس کی گرمی کا اندازہ وہی بتا سکتا ہے جو ممبر شریف پر جلوہ فرما ہے، اور خاص کر وہ لوگ جو مائکرو فون کا استعمال کر کر کے پیچھے بیٹھے ہیں وہ بتائیں گے کہ گرمی کا ماحول کیسا ہے۔ لیکن چونکہ میری عادت بہت دیر تک تقریر کرنے کی نہیں اور ادھر ادھر کی باتیں کرنے کی نہیں ہے، اس لیے میں بغیر کسی تمہید و تاخیر کے اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں۔ اللہ کے کلام کی ایک آیت مبارکہ میں نے تلاوت کی، اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ،
जन्नत जो है वो मुत्तकियों के लिए सजाई गई है। इसके लिए हाँ, आज झगड़ा इस बात पर हो रहा है, वो कह रहा है हम जन्नती हैं, वो कह रहा है हम जन्नती हैं, वो कह रहा है हम जन्नती हैं, और हालात किस कदर खराब से खराबतर होते जा रहे हैं उस पर तबसरा करने का वक्त नहीं है। लेकिन हमारा और आपका जो मकसूद है, यानी जो मकसद है, वो ये है कि हमारा पैदा करने वाला हमारा अल्लाह हमसे राजी हो जाए और हम जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं वो रसूल हमसे राजी हो जाए। बात समझ आई आपको? ये हमारी और आपकी जिंदगी का मेन मोटिव है। अगर आप भूल गए हो तो मैं आज याद दिलाने आया हूं कि हमारी जिंदगी का मकसद रसूलुल्लाह की रजा और रसूल पाक के वसीले से अल्लाह सुबहानहू व तआला की खुशनुदी है। अगर हमने ये समझ रखा है कि हमारी जिंदगी का मकसद माल कमाना है, अगर हमने ये समझ रखा है कि हमारी जिंदगी का मकसद अपने खुद के 3 मंजिले घर बना लेना है, अगर हमने ये समझ रखा है कि हमारी जिंदगी का मकसद हमारे घर के बाहर फॉर्चुनर खड़ा करना है, अगर हमने ये समझ रखा है कि हमारी जिंदगी का मकसद शोहरत के फला पायदान पर पहुंचना है, अगर हमने ये समझ रखा है कि हमारी जिंदगी का मकसद दुनिया कमाना है, तो आप गफलत में। हमारी जिंदगी का जो असल मकसद है वो है रसूल पाक को राजी करना और अल्लाह पाक को राजी करना। अब चूंकि जिंदगी दी ही इसी के लिए गई है, वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने इंसान और जिन्नात को पैदा इसलिए किया, अल्लाह फरमाता है, ताकि वो इंसान भी मेरी इबादत करें और जिन्नात भी मेरी इबादत करें। और दुनिया पैदा करने वाला दुनिया के हवाले से इरशाद फरमा रहा है, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की जिंदगी, दुनिया का जीना धोखे का सामान है। दुनिया बनाने वाला इसकी जिंदगी को धोखा कह रहा है। इसीलिए इमामुल मशारिक वल मगारिब मतलूब कुल तालिब गालिब अला कुल गालिब अमीरुल मोमिनीन मौलाल मुस्लिमीन खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत मौला अली बिन अबू तालिब करमल्लाहु तआला वजुल करीम ने इरशाद फरमाया था, दुनिया अगर अच्छी जगह होती तो यहां कोई रोता हुआ नहीं आता। ये मौला अली फरमाते हैं, दुनिया कमाने के लिए भाग रहे हो हालांकि इसका सबसे कीमती मशरूब पीने की चीज, मशरूब कहते हैं पीने की चीज, वो शहद है। सबसे कीमती पीने की चीज शहद है। हजरत मौलाए कायनात फरमाते हैं, हालांकि इसका सबसे कीमती मशरूब एक मक्खी का थूक है और सबसे कीमती लिबास एक कीड़े का थूक। कीमती लिबास रेशम, वो भी कीड़े से, पखाने से कीड़े के या कीड़े के थूक से बनता है। शहद मक्खी का थूक है, ये अलग बात है। ये दुरूदे मुस्तफा की बरकत है कि उसमें खुशबू आ जाती है और खुशबू के साथ मिठास आ जाती है, वरना फूलों का रस शहद की मक्खियां चूसती हैं। आप फूल की पत्ती को अगर अपने आप ये पीले फूल की पत्ती को उठाकर अपने दांतों के नीचे रखेंगे तो इससे कड़वा रस निकलेगा, लेकिन शहद की मक्खियों से अगर पूछा गया था कि आप जब फूल का रस चूसती हैं तो उस वक्त तो वो पत्तियों में से जो रस निकलता है वो कड़वा होता है, लेकिन जब तुम्हारे छत्ते से रस निकलता है तो वो दुनिया की सबसे मीठी चीज होती है। वजह क्या है? तो लिखने वाले आशिकों ने लिखा है कि शहद की मक्खियों ने कहा था, हम जब फूल से रस चूसते हैं और अपने मस्कन की तरफ आते हैं, इस बीच में जो रास्ता तय करते हैं, उस रास्ते में मकसूद कायनात मोहम्मद अरबी की जात अक्दस पर दुरूद पढ़ते हैं। ये हुजूर के दुरूद की बरकत है कि फूलों का कड़वा रस नामे मुस्तफा की बरकत से दुनिया की कीमती मीठी चीज बन जाती है।
برادران ملت اسلامیہ، تمہیں عرض یہ کر رہا تھا ہماری اور آپ کی زندگی کا جو اصل مقصد ہے وہ رسول پاک کو راضی کرنا، اللہ سبحانہ وتعالی کو راضی کرنا۔ اس مقصد کو جو جتنی جلدی سمجھ گیا وہ بامراد ہو گیا، اس کی زندگی بھی اچھی ہوئی، اس کی قبر میں بھی روشنی ہوئی، اس کی آخرت میں بھی اسے سرخروئی ہے۔ جن لوگوں نے اس مقدس فارمولے کو سمجھ لیا انہی لوگوں میں حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی کی ذات ستودہ صفات ہے۔ آپ کو میں بتاتا چلوں، اللہ رب العزت جل مجدہ الکریم کو دیکھنا نہ کسی کے بس کی حیثیت ہے، نہ کسی کی اتاب ہے کہ وہ اللہ رب العزت جل مجدہ الکریم کے نور حقیقی کو دیکھ لے، بلکہ یہ ذات مصطفیٰ جل رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سارے نبیوں نے حضور سے سنا اور حضور نے ذات خدا کو دیکھا۔ اعلی حضرت بولے کس کو دیکھا؟ یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی۔ آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام، آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام۔ صفت کی تجلی اگر موسیٰ کلیم کو دکھائی گئی تھی تو ان کا پہاڑ تو سرما بن گیا، ان کے علماء بے ہوش ہو گئے، وہ خود بے ہوشی کے عالم میں زمین پر تشریف آور ہوئے۔ قرآن نے فخر موسیٰ سائقہ سے اس کی تعبیر کی، سرکار موسیٰ کو ہوش آیا۔ تفصیلات میں میں نہیں جاتا، معراج میں سنیے گا پھر کبھی سناؤں گا، لیکن صرف اتنا عرض کرتا ہوں وہ سرکار موسیٰ اور تھے جن کو صفت کی تجلی پر بے ہوشی چھا جاتی تھی، یہ مصطفیٰ جان رحمت کی ذات اقدس اور ہے۔ فرماتے ہیں میں بڑھتا رہا اور میرا رب مجھ سے فرماتا رہا، ادنو منی ادنو منی ادنو منی، مجھ سے اور قریب ہو جاؤ، مجھ سے اور قریب ہو جاؤ، مجھ سے اور قریب ہو جاؤ، مجھ سے اور قریب ہو جاؤ۔ کہاں تک گئے؟ اعلیٰ حضرت نے کہا نشان کیف و الہ کہاں تھا؟ جانے دے، میں اشار پڑھوں گا تو مات معراج کی طرف چلی جائے، میں اپنے ضبط میں اپنے آپ پر ضبط رکھ کر واپس پلٹتا ہوں۔ صرف اتنا کہتے ہوئے کہ حضور جہاں تک پہنچے وہاں تک کوئی نہ پہنچا، حضور نے ذات خدا کو دیکھا ہے، باقی سب نے سنا ہے۔ مصطفیٰ جان رحمت کی ذات بے مثل و بے مثال ذات ہے۔ اب کوئی خدا کو دیکھنا چاہے تو مظہر ذات خدا بن کر اللہ نے نبیوں کی جماعت کو بھیجا ہے۔ اگر قدرت دیکھنی ہے، اگر قدرت دیکھنی ہے موسیٰ کلیم کو دیکھ لینا، اگر قدرت دیکھنی ہے ابراہیم خلیل کو دیکھ لینا، تحمل دیکھنا ہے اسماعیل سبی کو دیکھ لینا، لہجے دیکھنے ہیں داؤد علی حمد اللہ کو دیکھ لینا، حکومت دیکھنی ہے حضرت سلیمان کو دیکھ لینا، اور پورے پورے انبیاء کے اوصاف کو اگر ایک جگہ دیکھنا ہے، حسن یوسف دم عیسیٰ یدِ بیضہ داری آج خوبہ حمادار تو تنہا داری، یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا، مجھے حمد ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت سید نور میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر سبحان اللہ۔ برادران ملت اسلامیہ، عرض یہ کر رہا حضور نے دیکھا، دیکھنے والی ذات حضور کی، اور اس طرح دیکھا کہتے رأیت ربی عز و جل فی احسن سورہ او کما قال علیہ السلام، وہ سورت سے پاک ہے مگر رسول پاک فرما رہے ہیں جو بہترین سے بہترین سورت ہو، میں نے اپنے رب کو اس حال میں دیکھا۔ صرف دیکھا ہی نہیں، مشکا شریف میں موجود ہے، میرے کریم مصطفیٰ نے فرمایا پھر اس نے اپنا دست قدرت جو اس کی شان کے لائق ہے وہ ہاتھ سے پاک ہے۔ حضور فرماتے ہیں اس نے اپنا دست قدرت میرے دو کندھوں کے درمیان رکھا، جو کچھ چھپا رہ گیا تھا سب کچھ مجھ پر ظاہر ہو گیا، سب کچھ ظاہر ہو گیا۔ یہ حضور کے الفاظ ہیں، جب سب کچھ ظاہر ہوا تو پھر کہہ لیجئے اور کوئی غیب کیا، تم سے نہا ہو بھلا، خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ تو عرض یہ کر رہا تھا اللہ کی ذات کو جب بندہ دیکھ نہیں سکتا تو اس کی ذات کا مظہر بنایا جائے تاکہ لوگ اس مظہر ذات خدا کو دیکھ سکیں۔ ایک جملے میں کہوں، سارے نبی اللہ رب العزت جل مجدہ الکریم کے مظہر ہیں، اس کی قدرت کے مظہر ہیں، اس کی ذات کے مظہر ہیں۔ ہمارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت جل مجدہ الکریم کی ذات کے مظہر اتم مظہر ہیں، یعنی آپ خدا تو نہیں دیکھ سکتے، توجہ ہے آپ کی،
बड़े कीमती मोड़ पे आ गया। आप खुदा तो नहीं देख सकते, आंखों में इतनी तड़प ताप इतनी ताकत नहीं। फिर अगर कभी दिल तड़पे कि माबूद को देखे तो क्या करे, अगर कभी दिल मचले कि माबूद को देखे तो क्या करे। करीम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रसूल गिरामी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, सुनो लोगो, मन रानी फकद रअल हक। पड़ोसी कहेगा हुजूर ने ये ख्वाब के लिए कहा है। इंटरनेट की दुनिया है। पड़ोसी कहेगा कि ये हुजूर ने ख्वाब के लिए कहा है। मैं दूसरी हदीस पेश कर देता हूँ। हुजूर फरमाते हैं, अना मेरा तो जमाल हक, मैं हक की खूबसूरती का आईना हूं। मैं सिर्फ तर्जुमा कर सकता हूं, आगे जाते खुदा है, मैं उस पर कुछ तबसरा नहीं कर सकता। लेकिन हमें समझा दिया, खुदा तो नहीं देख सकते, मजहरे जाते खुदा मुस्तफा को देख ले। और उनको देख कर सोचो, जिसके लिए सूरज पलट आता है, जिसके इशारे से चांद सीना चाक कर देता है, जिसके बुलाने से पेड़ चलने लगता है, जो चाहे तो पहाड़ को सोना बना दे, हिरनियां जिसके पास शिकायत लेकर आती हैं, कबूतरियां जिसके दरबार में अर्जियां लगाती हैं, कंकर जिसको देख कर बोलने लगते हैं, पहाड़ की चोटियां जिस पर सलाम पेश करती है, ऊंटनियां जिसकी बारगाह करम में अपने दिल का दर्द सुनाती है, आसमान के फरिश्ते जिसकी बारगाह करम में खैरात लेने के लिए आते हैं, 70,000 सुबह आज भी सलाम करने आते हैं, 70,000 शाम आज भी सलाम करने आते हैं, जिसकी शान बेमिसाली ये है, लाखों कुर्सी हैं काम खिदमत पर, लाखों गिरदे मजार फिरते हैं, वो सुए लालाजार फिरते हैं, तेरे दिन ऐ बहार फिरते हैं, अशार बहुत है मगर कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा, तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं, जान है जान क्या नजर आए, क्यों अदू गिरदार फिरते हैं, कल ऐश तो किए हमने आज वो बेकरार फिरते हैं, हाय गाफिल वो क्या जगह है जहाँ पांच जाते हैं चार फिरते हैं, बात छोड़ दीजिए अर्ज ये कर रहा था, लाखों कुर्सी हैं काम खिदमत पर, लाखों गिरदे मजार फिरते हैं, ये मुस्तफा जान रहमत की जात अक्दस है, अर्ज ये कर रहा था, अल्लाह ने अपनी जात का मजहर अतब मोहम्मद अरबी को बनाया और हमें और आपको समझाया, जब मेरे बंदे को इतनी अजमत दी गई है, वो सूरज चांद को चलाता है, तो जब पैदा होने वाला ऐसा है तो फिर पैदा करने वाला ऐसा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सैयदों में साहिब क़िबला, नारे तकबीर। अल्लाह की जाते अक्दस के मजहर अंबियाए कामिली ने, और अब नबियों के वजूद का कौन मजहर है, तो फिर नबी की शान देखनी हो तो फिर नबी का तो भी जाहिरी जिंदगी की एक लिमिट है, अब नबी चला जाए तो फिर उसको देखने की तड़प पैदा हो तो फिर कहां जावे। कोई एतराज करे, हुजूर ये नहीं जानते थे, हुजूर वो नहीं जानते थे, माज़ अल्लाह ये नहीं कर सकते थे, माज़ अल्लाह वो नहीं कर सकते थे, तो क्या करें। जवाब आया, अब्दुल कादिर जिलानी को देख लेना, मोइनुद्दीन अजमेरी को देख लेना, और जनाब ये तो ये, और ऊपर जाइए तो हुसैन इब्ने अली को देख लीजिएगा, हसन मुश्तबा को देख लीजिएगा, अली मुश्किल कुशा को देख लीजिएगा, सरकारे उस्मैन उस्मान ज़ुन्नूरैन को देख लीजिएगा, उमर इब्ने खत्ताब को देख लीजिएगा, मजहरे अतम जाते मुस्तफा के मजहरे अतम हजरत खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन खलीफा बिला फसल इमामुल मुत्तकीन अस्दकुस सादिकीन हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उस्मान अल मारूफ अबू बकर सिद्दीक को देख लीजिएगा, सिद्दीक अकबर की जात अक्दस की शान ये है, वो हुजूर की जात के मजर है। सुभान, पूरे वजूदे नाज की कॉपी देखना हो तो सैयदा फातिमतुज़ज़हरा को देखो,
सिद्दीक अकबर की बेटी से पूछा गया, हमारी माँ उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका से पूछा गया, जरा हमें ये तो बताएं आपने हुजूर को करीब से देखा है तो हुजूर का अक्से जमील कौन है, हुजूर की कॉपी आपकी जबान में कह दूं तो कौन है, हुजूर का हम शबी कौन है, हुजूर का अक्स किस में नजर आता है। सिद्दीका यूं ही सिद्दीका नहीं है, वो सच बताती है उम्मत को, इसलिए उम्मत उन्हें आयशा के साथ सिद्दीका बिनते सिद्दीक कहती है। सरकार उम्मुल मोमिनीन ने फरमाया अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की कॉपी देखनी है तो फातिमा बिनते मोहम्मद को देखो, उनके चलने से हुजूर का चलना याद आता है, उनकी सखावत से हुजूर की सखावत याद आती है। उम्मुल मोमिनीन फरमाती है मैंने सैयदा फातिमा से ज्यादा हुजूर के मुशाबे किसी जात को नहीं देखी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हाय हाय सुभान अल्लाह। ये उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका का फतवा है, अक्से मुस्तफा सरकार फातिमतुज़्ज़हरा, और वहीं से नूर मिलता है तो फिर फातिमतुज़्ज़हरा के दो शहजादे, एक हसन है एक हुसैन, जिसके बारे में फिर आशिक ने कहा एक सीने तक मुशाबे, एक वहां से पांव तक हुस्ने सितैन, उनके जामों में है नीमा नूर का, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आयने नूर तेरा सब घराना नूर का। ये दो हिस्से क्यों? मुकम्मल तस्वीर सैयदा, फिर उस तस्वीर के दो हिस्से, आधे इमाम हसन है आधे इमाम हुसैन, ये है मज़हर ज़ाते मुस्तफा। अब जब दौर बदला, पांचवी सदी हिजरी का दौर आया, तारीख पढ़िए, बातनी एक फिरका है, अब तो शायद खत्म हो गया वो या पता नहीं कहीं ढका छुपा हो, शियों का एक फिरका, समझ रहे हैं? सल्जूकी सल्तनत बहुत आली सल्तनत थी, सल्जूकी सल्तनत, ये अर्तुगरुल उस्मान शाह के बाप दादा जिस सल्तनत के खादिम हुआ करते थे, सल्जूकी सल्तनत, उनका क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा हल्का था, दौर के हिसाब से सबसे लंबी सल्तनत उस्मानी सल्तनत रही है, और इलाके के हिसाब से सबसे लंबी चौड़ी सल्तनत सल्जूकी सल्तनत रही। उनका पीक का जो दौर था वो सुल्तान मलिक शाह अव्वल का दौर था, तफसीलात में नहीं जाता, इमाम गजाली को लाने वाले यही लोग थे जिन्होंने बातनियों के खिलाफ इमाम अबू हामिद या अबू मोहम्मद गजाली को सामने रख के उन बदबख्त लोगों को जवाब दिया था, इसीलिए इमाम गजाली सरकार की बहुत सी बातें ऐसी हैं जो उन शियों के रद में लिखी गई हैं और लोग उसको किसी और चीज पर मामूल कर लेते हैं। मैं इशारा देकर जा रहा हूं और जाहिर बात है कि कल्लमुन्नास अला कद्र उकूलिहिम, लोगों को उनकी अकलों की मकदार के मुताबिक बात करनी चाहिए, इसलिए मैं डिटेल में नहीं जा रहा, लेकिन उस दौर में जिस दौर में हालात ये बन गए थे, बातनी कहते थे हम सच्चे हैं, दूसरे लोग कहते थे हम सच्चे हैं, सल्जू सल्तनत को खोखला इन बातनियों ने किया था जो अपने आप को फातिमी भी कहते थे। सरकारे हजरते सरकारे इमाम गजाली का ये दौर था, तफसीलात में मैं नहीं जाता, बल्कि तारीख में ये भी आया है दारुल उलूम के सिलेबस को जो दरसे निजामी कहा जाता है उसकी भी शुरुआत यहाँ एक जामिया निजामिया, यहाँ सल्जूकी सल्तनत के वजीर आला थे, निजामुल मुल्क उनका लकब हुआ करता था, उन्हीं से मंसूब निजामिया, एक तारीख का बाब ये भी है, उन्होंने ये कोर्स तैयार करवाया था और गजाली को लाकर बिठाकर एक मदरसा चालू करवाया था, इसलिए इस सिलेबस को तब से दरसे निजामी कहा जाता था। वल्लाहु ताला व रसूलु आलम। लेकिन तेजी के साथ आगे बढ़ता हूं, उन लोगों ने दीन का काम किया, आप अंदाजा लगाइएगा मलिक शाह अपने अपने जमाने में उसका खुतबा खुतबे हरम में उसका नाम मक्कतुल मुकर्रमा और मदीने मुस्तफा में वहां का खतीब बैठ कर लिया करता था, ये इस्लाम की तारीख है। लेकिन इसी तारीख में एक बाब ये भी है, इस्लाम जो है वो मुसीबतों के दौर में आन पड़ा और लोग जो इल्म जाहिर वाले हैं उनकी दुनिया अपनी हो गई, जो इल्म बातिन वाले हैं उनकी दुनिया अपनी हो गई, बातिन फिरकों ने हुकूमतों पर गलबा पाने की कोशिश की, इल्म मगलूब होने लगा, अब जरूरत इस बात की थी कि कोई मुस्तफा जाने रहमत के दीन की डूबती नैया को वापस किनारे लगा दे, एक कोई ऐसा आए जो मुस्तफा के इख्तियार का भी मजर हो, मुस्तफा के किरदार का भी मजार हो। अब ऐसी पांचवी सदी हिजरी में जब लोग मशकूक होने लगे इस्लाम के हवाले से,
तो कुदरत ने जीलान की जमीन पर एक फरजंद अर्जमंद को पैदा फरमाया, जिसके आने की खुशखबरियां उसे करनी ने दी थी, जिसकी आमद की खुशखबरी हजरत जुनैद बगदादी ने दी थी, जिसकी आमद की खुशखबरी अहले बैत के 11वें इमाम इमाम हसन अल अस्करी ने दी थी, जिसकी आमद की खुशखबरी खुद पैगंबर इंसानियत ने इनके वालिद माजिद के ख्वाब में आकर दी थी, जिसका नाम नामी भी पहले से रख दिया गया था। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, ना ये गौस पाक का महीना है, ना तफसील में जाने का वक्त है, लेकिन इतना अर्ज करता हूं, उनके आने से पहले ये पता था कि वो आएंगे और वो इस शान के साथ आएंगे, जहां इसी इलाके बगदाद, इसी इलाके इराक में, जहां लोगों ने धर्म के नाम पर गोरख धंधे चला रखे थे, जहां मजहब के नाम पर लोगों ने लूट मचा रखी थी, जहां असल दीन मस्क हो रहा था, सूफिया अपना अपना लेबल लगाकर गलत चीज बेच रहे थे, ऐसी कैफियत में कुदरत ने एक ऐसा बेमिसाल को पैदा किया, एक ऐसे बेमिसाल शख्स को पैदा किया जो पैदा होते ही रोजे रखने लगता है और अपने तकवे से लोगों को अपनी तरफ खींचता है, अपने बचपने से लायके वाजिबे लायके काबिले शहादत हो जाता है। तफसीलात में जाने का वक्त नहीं है, यही जवान विलायत की सनद लेकर अपने आबाई वतन जीलान से चलकर बगदाद मौला की जमीन पर दीन की खिदमत के लिए पहुंचता है। मैं आपसे कहना चाहता हूँ वालों, मेरी कौम के जवानों को काम के नाम पर और धंधों के नाम पर और दूसरी बहुत सारी चीजों को पेश नजर रखे, हमें मदरसा जाने की फुर्सत नहीं मिलती। हालांकि शेख जीलानी विलायत लेके आए थे, वली बनकर आए थे, फिर भी मदरसा जा रहे हैं, वली बनकर आए हैं, फिर भी मदरसा जा रहे हैं। फरिश्ता मदरसा ले जा रहा है, लेकिन मदरसा जा रहे हैं। फरिश्ता ऐलान कर रहा है, मदरसा जा रहे हैं। जो 18 पारे का हाफिज बन के पैदा हुआ है, फिर भी मदरसा जा रहे हैं। आज लोग अपने आप को पता नहीं गौस पाक से बड़ा समझते हैं, माशाल्लाह, या खुद को वली कामिल समझते हैं, या बहुत ऊंचा शख्स समझते हैं कि उनको मस्जिद की तरफ मदरसे की तरफ जाते हुए हया महसूस होती है। आप नहीं जाएंगे मदरसे की तरफ तो मोदी जी जाएंगे मदरसा पढ़ने, आप नहीं जाएंगे मदरसा पढ़ने के लिए तो केजरीवाल पढ़ेगा, कौन पढ़ेगा मदरसा? आप अपना दीन नहीं पढ़ेंगे तो राहुल गांधी पढ़ेगा, आप अपने दीन को डिफेंड नहीं करेंगे तो क्या शंकराचार्य आपके दीन को डिफेंड करेगा? आप अगर पढ़ेंगे ही नहीं तो ये देखते रहिए न्यूज चैनलों पर 5000 के टट्टू बैठकर उल्टा सुल्टा जवाब दे रहे और कोई आयतों की गलत व्याख्या और गलत तारीफ बयान कर रहा है तो उस पर वो सर झुकाए बैठे रहते हैं, इसलिए कि उनके लिए तो काला अच्छा भैंस बराबर है। उनको तो 6000-7000 रुपया चाहिए, गिफ्ट चाहिए उसके लिए वहां बैठे, उनको इससे नहीं मतलब है, इल्लाबाज कि इज्जत जा रही है इस्लाम की या लूट रही, उनको इससे कोई मतलब नहीं, उनको अपना घर भरना है। ये काम बनी इसराइल ने बहुत पहले शुरू किया था, तफसीलात में मैं नहीं जाता, लेकिन आपसे सिर्फ इतना कहता हूँ, आप पिछला जो दौर गुजरा उसमें अपनी इज्जत बचाने के लिए हमारा पढ़ना जरूरी था, अब तो वकार लूट गया, अब अपना वजूद बचाने के लिए पढ़ना जरूरी है। तारीख आपको याद नहीं रखेगी अगर आप नहीं पढ़ेंगे, हालांकि हिस्ट्री की इजादात मुसलमानों ने की, फिजिक्स की इजादात मुसलमानों ने की, ये अलजबरा वगैरह किताबें सरकार मौलाए कायनात के कदमों से खैरात लेकर लोगों ने लिखी, ये इल्म नौ जिससे अरबी सीखी जाती है, इसके बानी खुद मौला अली मुश्किल कुशा है, लेकिन हमें तो कुछ पता ही नहीं है, हम अपना दीन नहीं पढ़ेंगे, एक सीधी सी बात है तो कौन पढ़े पढ़े। आप गौसे पाक संस्कार से मोहब्बत रखते हैं और मिशन गौस पाक तो ये है, 18 साल की बड़ी जवानी में माँ से इजाजत ली, अम्मी जाता हूं, वो माँ का कलेजा भी क्या कलेजा था, मेरा इश्क कहता उस वक्त रूए जमीन से गौस पाक से ज्यादा खूबसूरत किसी का बेटा ही नहीं था, और इतना हसीन बेटा जिसकी बशारत मकसूदे कायनात असले कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके दिए, उस मां के दिल से तू भी पूछिए कि वो बेटा कहता है जाता हूं दीन की खिदमत के लिए, तो मां कहती नुज़तुल खातिर अल फातिर में मुल्ला अली कारी ने लिखा है, कहते हैं कि उनकी मां ने कहा था गौस पाक सरकार की, जा बेटा अब्दुल कादिर, अब तेरी मेरी मुलाकात कयामत के दिन होगी,
قیامت کے دن کی صرف سبحان اللہ کہہ کر گزر جانے کا موقع نہیں ہے، ذرا ٹھہر کے سوچئے نا، وہ بھی تو ماں تھی۔ آج مائیں کہتی نہیں حضرت وہ عشاء بات لیٹ ہو جاتا، میں اپنے بچوں کو مدرسہ نہیں بھیجوں، اول تو پڑھانے والے تیار نہیں ہوتے، اللہ رحم کرے ان پر۔ گزارش کروں گا کہ قرآن کی تفسیر کی طرف توجہ دلائیں قوم کی، گزارش کروں گا کہ عشاء کے بعد، مغرب بعد، جب آپ کے جوانوں کو فرصت ملے آپ ان کو وقت دیجئے، آدھا گھنٹہ پڑھائیے، لیکن قرآن بھی درست کرائیے اور قرآن کا ترجمہ بھی سکھائیے، تاکہ آج تو کم سے کم پتا چل رہا ہے کہ تین طلاق کیا ہے اور چار طلاق کیا ہے اور 56 طلاق کیا ہے اور کون سا طلاق صحیح ہے، کون سا غلط ہے، اور کون سا قانون صحیح ہے، کون سا غلط۔ آنے والی نسلوں کو اگر اتنا بھی نہیں پتا ہوگا تو پھر کوئی کچھ کرے آپ کے مذہب میں، 100-200 سال بعد اسلام کی تصویر ہی بدل دی جائے، کیونکہ کوئی پیش کرنے والا ہے ہی نہیں اسلام۔ اب حیا رہی ہے مسلمانوں، معاف کیجئے گا میرے جملے سخت لگے تو، جن کے مذہب کی کوئی اصل نہیں ہے وہ اپنے مذہب کو ثابت کرنے کے لیے ہزارہ ہزار صفحات کی کتابیں لکھ رہے ہیں، اور جس کے پاس آسمانی کتاب قرآن ہے اس قوم کو پڑھنے کا وقت نہیں ہے۔ لوگ دیکھ رہے ہیں فلاں صاحب ترقی کر رہے ہیں، فلاں سنگٹھن ترقی کر رہا ہے، فلاں صاحب، آپ دیکھیے ان کے دھرم گرو کتنی محنت کر رہے ہیں، ان کی عوام، ان کے عوام کتنے ایکٹیو ہیں، کس قدر۔ ارے وہ تو جس چٹائی پر یوگا کر رہے ہیں اس چٹائی کے رنگ سے بھی وہ کسی قسم کا سمجھوتا کرنے کو تیار نہیں ہے کہ نہیں اس کا کلر بھی جناب وہی والا وہی ہونا چاہیے جو ان کا دھارمک کلر ہے۔ اور ہماری قوم کو داڑیاں رکھتے ہوئے شرم محسوس ہو رہی ہے، سلام کرتے ہوئے بھیڑ میں کوئی سلام کر لو تو منہ آفیسر کا، ادھیکاری کا، اور کوئی ٹی ٹی ہے یا فلاں ہے یا فلاں، بھیڑ میں کوئی السلام علیکم تو ان کو حیا محسوس ہوتی ہے، اس نے مجھے بھیڑ میں سلام کیسے کر لیا، بے غیرتوں، یہ کون سے لیول ہے اسلام۔ آج ہمیں اسلام پر عمل کرتے ہوئے شرم محسوس ہو رہی ہے۔ شادیوں کے موقعوں پر تو دیکھیے عیسائیت کا بول بالا ہے ہماری زندگیوں، ہم نے کلچر وہی لے لیا۔ برادران ملت اسلامیہ، اتنا عرض کرنا چاہوں گا، قرآن کہہ رہا ہے وانتم الاعلون، تم ہی غالب رہو گے، لیکن کنڈیشن اپلائیڈ، ان کنتم مومنین، اگر تم ایمان والے ہو۔ ابھی پڑھیے گا تاریخ بن زیاد نے کیسے اندلس کو فتح کیا تھا، جس کو اسپین کہا جاتا ہے، 40 لڑکے تھے، 40 کتنے، 40 لڑکے، تاریخ بن زیاد ان کا کمانڈر تھا، کشتی سے تیر کے آئے تھے، اور جیسے اندلس میں پیر رکھا نا تاریخ بن زیاد نے اپنی کشتی کو آگ لگا دی، اور جب آگ جلائی تو پھر 40 جوانوں سے خطاب کر کے کہا ادھر سمندر ہے ادھر ملک ہے، چاہو تو لڑ کے ملک لے لو اور لڑتے لڑتے شہید ہو جاؤ، چاہو تو تیرتے تیرتے مر جاؤ، دونوں میں سے ایک راستہ، یہ لیڈر تھے، دونوں میں سے ایک راستہ اپناؤ۔ نتیجہ ان 40 لوگوں نے اسپین کو الٹ پلٹ کر دیا، اور 600 سے 700 سال تک تقریباً اسپین میں مسلمانوں کی حکومت رہی۔ کہاں آپ جن سنکھیا اور پرتیشت کی طرف بھاگ رہے ہیں، ایک طرف رکھیے ان پرتیشت کو اور آبادی کو، بات اتنی ہے کہ کتنا سچا حسینی انسان، بات صرف اتنی ہے۔ لیکن ایک بات اور کروں، دوسرا پہلو، اسپین میں لوگوں کو مدرسوں کے لیے ٹائم نہ رہا، اسپین میں لوگوں کو دینداری کے لیے وقت نہ رہا، اسپین کے لوگ اپنی دنیا میں اتنے ڈوبے کہ آج اسپین میں شاید ایک بھی مدرسہ نہیں۔ 700 سال حکومت کے بعد ختم۔ کسی نے ڈاکٹر اقبال سے پوچھا تھا، اسی پر بات مجھے یاد آ گئی، دیکھیے کسی نے ڈاکٹر اقبال سے پوچھا تھا کیا بات ہے کہ 600-700 سال تک اسپین میں حکومت رہی اسلام کی اور اب وہاں کچھ نہیں ہے، اور مغلوں کی حکومت 700-800 سال تک یہاں رہی ہندوستان میں اور یہاں اسلام ہرا بھرا ہے، وجہ کیا ہے؟ اقبال نے ایک جملے میں کہا، اسپین کو سنبھالنے کے لیے کوئی معین الدین اجمیری نہیں، اس کی اپنی فکر ہے۔
उनकी अपनी सोच है, वो 100 साल पहले कहते थे ना समलोगे तो मिट जाओगे, ऐ हिंदी मुसलमानों तुम्हारी दास्तान तक में होगी दास्तानों। इकबाल ने कहा सूफिया के दम कदम पर हिंदुस्तान में इस्लाम बरकरार है, चूंकि इन सूफिया की कयादत करने के लिए खुद अजमेरे मौला की जमीन में सुल्तानुल हिंद अताए रसूल, फरजंदे बतूल सरता बकदम आले रसूल, चमनिस्तान जहरा का महकता हुआ फूल, इमामुल औलिया सरखैले औलिया हिंद, कुतुबुल अक्ताब फर्दुल अफराद गौसुल अगवाज हजरत सुल्तान मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी हुसैनी रजी अल्लाह तआला नु की जात सतूदा सिफात मौजूद है, ये उनके वजूद विलायत की हैबत है। जब तक इसीलिए गाजी मिल्लत ने कहा था किसी मौके पर, जब तक भारत में जहरा का खानदान रहेगा तब तक हिंदुस्तान में मुसलमान। सुभान अल्लाह सुभान हक है सुभान सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज की जात अक्दस कर रही। मैं इन टॉपिक्स पे बोला नहीं करता ना, मेरा ये मिजाज है, लेकिन बात आ जाती है तो मैं छोड़ता भी नहीं हूँ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के सिवा किसी से डरता भी नहीं। तवज्जो है आपकी, बात चल रही थी मजहर होने की। अब मुस्तफा करीम को तो नहीं देखा, जब हुजूर को नहीं देखा तो फिर किसको देखें कि इनको देख के कहें कि यार जब मजहर का हाल ये है तो जात का आलम क्या होगा। तो उसमें एक नाम बड़ा हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी का, इसी पर मैंने अर्ज किया था कि हमारी कौम को पढ़ना चाहिए, चूंकि गौस पाक वली होकर पैदा हुए थे फिर भी मदरसा जाते, 18 साल का अरसा गुजार दिया अपने इलाके में, फिर जब बगदाद पहुंचे तो यहां भी पढ़ने आए। हम समझते हैं कि गौस पाक गरीब नवाज मखदूम पाक ये लोग बाबा हैं खाली, और इनका जाओ चादर चढ़ाओ और जाके आ जाओ, ये सारे के सारे अपने वक्त के जय्यद आलिमे दीन हैं। हुजूर गौस पाक 33 साल तक, कितने 33 इयर्स, 33 साल तक आपने दारुल उलूम की मसनद पर बैठकर दरसु तदरीस के फराइज को अंजाम दिया। गौस पाक 40 साल तक गौस पाक ने तकरीरें फरमाई हैं, कितने 40 साल तक। वो फरमाते हैं पहले तो 2-3 लोग मेरे पास बैठे रहते थे, फिर और बड़े, फिर और बड़े, लेकिन मैं ज्यादा लोगों को खिताब नहीं कर सकता था, मैं अजमी था और अरबी फसाहत के साथ मुझे नहीं आती थी। वाकया फिर आपने सुना है कि मौलाए कायनात आते हैं, हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन आते हैं, हुजूर ने अपना लुआबे दहन सरकारी गौसे पाक की जबान अकदस पर रखा, अपने मुकद्दस लुआबे दहन के साथ साथ कतरे हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन ने शहनशाह बगदाद को अता फरमाए, 7 कतरे अता फरमाए। हुजूर चले गए तो फिर ख्वाब में मौला अली आए, उन्होंने 6 कतरे अता फरमाए। शहनशाह बगदाद ने अर्ज किया था हुजूर सरकार ने तो 7 अता की, आपने 6 क्यों? कहता कि पता चले मखदूम मखदूम है खादिम खलक, पता चला अली को ख्वाब में भी पता चलता है कि ख्वाब में कौन आके गया है, ख्वाब में भी पता चलता है कि ख्वाब में कौन आके गया। ये मौलाए कायनात गौस पाक सरकार फरमाते हैं, फिर मेरी तकरीर शुरू हुई। अब मैं तकरीर करने लगा तो 70-70 हजार लोग मेरी तकरीर सुनते थे, जैसे आगे आवाज आती थी वैसे पीछे जाती थी। एक एक महफिल में कोटा लोग 400-400 लोगों को गौसे पाक वली बनाते, 1 लाख से जायद लोगों को तौबा कराई। हफ्ते में 3 दिन तकरीर करते थे कामरान साहब, रोज नहीं करते थे तकरीर, कितने दिन? सिर्फ 3 दिन करते थे तकरीर, 3 दिन तकरीर करते थे हफ्ते में। और फिर साहब वो तकरीर भी तकरीर होती थी, लोगों की आहें नहीं चीखें निकलती थी, लोगों की जान निकलती थी। बल्कि मैंने पिछली किसी तकरीर में कहा भी है, एक दिन हजरत इसरा हजरत सरकार बलिया बिन मलकान खिजर अलैहिस्सलाम जा रहे थे, गौस पाक मिंबर से उतरे और चंद कदम पैदल चले, और पैदल चलने के बाद आसमान की तरफ देखा और कहा ए इसराइली नीचे उतर के जरा मोहम्मदी की तकरीर भी सुन के जा, ये लेवल का खतीब कहीं मिलेगा? ये जात मजहरे जाते मुस्तफा हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी की जात है, ये शहनशाह बगदाद है, या इसीलिए ताकि लोगों को बताया जाए जो तसव्वुफ के नाम पर धोखेबाजियां कर रहे हैं, जो इल्म जाहिर के नाम पर तसव्वुफ करत कर रहे हैं, जो बातनियों के नाम पर हुब्बे अली के नाम पर बुग्ज़े सहाबा परोस रहे हैं, और जो हुब्बे सहाबा के नाम पर बुग्ज़े अहले बैत परोस रहे हैं, वो
उन तमाम ढकोसलों को खत्म करने के लिए एक जात ऐसी बनाई गई जिसको जाहिरी इल्म इतना दिया गया कि वक्त का इमाम अहमद इब्ने हंबल भी किसे सलाम करने आता है और वलियों में जिसको खौसियत का मनसब मिला है वो भी अपने लिए दुआएं। सुभान अल्लाह सुभान नारे तकबीर नारे रिसालत सुभान अल्लाह सुभान। तवज्जो है आपकी। दो बात मैंने की, इल्मे जाहिर इल्मे बातिन। गौस पाक सरकार की बात चल रही है। 18 साल की जवानी में पढ़ने पढ़ाने आए, पढ़ते रहे, मेहनत करते रहे, अल्लाह की बारगाह में इल्लल्लाह की जरबें लगाते रहे, जंगलों का सफर करते रहे। लेकिन आपको मैं बताऊं, इस मंजिल पर पहुंचे, बल्कि मैंने पहले भी जिक्र किया, एक दिन हजरत शेख मारूफ करखी की कब्र अनवर पर हाजिर हुए। बहुत बड़े अल्लाह वाले मारूफ करखी, बगदाद मोहल्ला में गौस पाक से पहले मारूफ करखी आ चुके, बगदाद मोहल्ला में गौस पाक से पहले जुनैद बगदादी आ चुके, बगदाद में और भी बुजुर्गान दीन की आमद हुई। लेकिन आज बगदाद का नाम लिया जाता है तो सबसे पहला जिस जात सतूद सिफात का, जिस जात सतूदा सिफात का जिक्र ज़हन के हाशिए पर उबर के आता है वो बगदाद के शहंशाह शेख अब्दुल कादिर जिलानी के कुदरत ने ये मनसब अता फरमाया। हजरत मारूफ उलमा की भी तवज्जो चाहता हूं। शेख मारूफ करखी के आस्ताने पर गौस पाक हाजिर। मारूफ करखी अपने वक्त के बहुत बड़े अल्लाह वाले। अब ये कैसे मुसलमान हुए थे वो मैं फिर कभी सुनाऊंगा। हाँ, चूंकि ऊपर से ऊपर बात चली जाती है। मारूफ करखी इतने बड़े अल्लाह वाले थे, इनके सामने एक बारात जा रही थी, शराब के नशे में लोग नाच रहे थे। जब शराब के नशे में नाच रहे थे, लोगों ने सरकारे मारूफ करखी से कहा, हुजूर बद्दुआ कर दीजिए, बेड़ा गर्क हो जाए, जल्दी से बद्दुआ कर दीजिए आपकी मौजूदगी, आप यहाँ खड़े। उधर वो लोग नाचते हुए ढोल ढमाके के साथ शराब के नशे में जा रहे। हजरत मारूफ करखी ने हाथ उठाया और कहा, ए अल्लाह, इनको इससे ज्यादा राहत आराम अता फरमा। मुरीदों ने कहा, हजरत ये तो उल्टा हो गया, हम तो कह रहे थे हलाकत की बद्दुआ कर दीजिए, आप तो आराम की आपकी दुआ कर रहे हैं। थोड़ी देर गुजरनी थी कि उन्होंने अपनी शराब की बोतलें फेंकी और ढोल ढमाके फेंक फांक के हजरत मारूफ करखी के कदम में आकर तौबा की। और जब तौबा कर ली तो मुरीदों ने कहा, सरकार बात समझ नहीं आई। कहा, तुम समझे नहीं, मैंने असली आराम की दुआ की। सुभान अल्लाह सुभान। ये है मारूफ करखी, ठीक। और अंदाजा लगाइए, गौसे पाक जैसी जात जिसके आस्थाने पाक पर चिल्ला काटने जाती है वो मारूफ करके, हजरत शेख मारूफ करके। लेकिन अल्लाह ने गौसे पाक को भी क्या मनसब दिया। आए हाय, मारूफ करके आस्थाने मुकद्दसा पर हाजिर है, मारूफ करके के आस्थाने पर बगदाद के शहंशाह हाजिर है। और हाजिर होने के बाद कई दिन हाजिरी दी, और जब उठने लगे एक दिन, तो एक दिन उठते उठते कहने लगे, शेख अब्दुल कादिर जिलानी से इस वक्त आप दो दर्जा ऊपर हैं। किससे कहा? मारूफ करखी से। हजरत गौस पाक ने कहा कि मुझसे आप दो दर्जा ऊपर हैं, अल्लाह ने आपको वो मनसब अता फरमाया। फिर वक्त गुजरता रहा, सालों गुजर गए, इबादतों में, रियाजतों में, दीन सीखने में, सिखाने में गौस पाक ने सालों गुजारे। फिर एक दिन ऐसा भी आया कि हजरत शेख मारूफ करखी की कब्र अनवर पर हाजिर हुए और हाजिर होकर सलाम पेश किया। और सलाम पेश करने के बाद जब पलटने लगे ना फातिहा पढ़ के, तो पलटते पलटते शेख ने फरमाया, ऐ मारूफ करखी, अल्लाह का शुक्र है इस वक्त अब्दुल कादिर आपसे दो दर्जा ऊपर है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब्दुल कादिर जिलानी आपसे दो दर्जा ऊपर। मैं गौस पाक शहंशाह की क्या क्या बात बताऊं। आपका शजराए तरीकत जब आप पढ़ेंगे तो आपके पीर व मुर्शिद हजरत शेख अबू सईद मखजूमी, ये आपके पीर व मुर्शिद हैं, इन्होंने आपको खिलाफत अता फरमाई। हजरत शेख अबू सईद मखजूमी, जिस वक्त हजरत गौस पाक ने ये कसम खा ली थी, जब तक तू नहीं खिलाएगा तब तक नहीं खाऊंगा, जब तक तू नहीं पिलाएगा तब तक नहीं पीऊंगा, उस वक्त हजरत शेख अबू सईद मखजूमी आए थे और अब्दुल कादिर खा ले। कहा, नहीं नहीं, मैं नहीं खाऊंगा। और ऐसा नहीं हमारी तरह नहीं कि नहीं खाऊंगा, गुस्सा हो गए तो थोड़ी देर के बाद अम्मा ने कहा, पराठा ताजा बना हुआ खा ले दिन में। ऐसा नहीं, सरकार फरमाते हैं मेरे अंदर से आवाजें आती थी, भूख अलजू नफ्स बोलने लगा था, अंदर से आवाज आती थी, भूख भूख की सदा लगती थी। अब मुझे समझ नहीं आ रहा इस चाय के दौर में भूख की सदा कैसे सुनाऊं। आप दुरूद शरीफ पढ़े तो मैं अपना प्लेटफॉर्म चेंज करता हूँ। सल्लल्लाहु अलैहि नबी उम्मी वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
सलातों सलाम अली के या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिक व सहाबिक व सल्लम। उन्होंने 25 साल तक रोटी नहीं खाई, कसम खाली तो भूख नहीं, भूख भूख की आवाज आती रही लेकिन नहीं खाया। वक्त गुजरता रहा, आखिर इसी पर रहे कि तू नहीं खिलाएगा तो नहीं खाऊंगा। एक दिन के पीरो मुर्शिद शेख अबू सईद मखजूमी आए, खा ले अब्दुल कादिर, नहीं खाऊंगा। फिर पीछे पीछे खिजर अलैहिस्सलाम आए। जब अबू सईद मखजूमी चले गए तो खिजर अलैहिस्सलाम आए और कहने लगे, अब्दुल कादिर जिलानी, ये जो अबू सईद मखजूमी आए थे ये खुद से खिलाने नहीं आए थे, अल्लाह ने इनको फरमाया जाना मेरे अब्दुल कादिर को खिलाना, मेरी कसम है उसको कौन तू खा। तब का कसमें दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे प्यारा अल्लाह तेरा, प्यारा अल्लाह तेरा, आला हजरत को भी तो देखें आप, प्यारा अल्लाह तेरा, प्यारा अल्लाह। हां गौस पाक एक मकाम पर फरमाते, मुरीदी ला तखफ, कसीदा गौसिया में, मुरीदी ला तखफ अल्लाह रब्बी अतानी रिहतन वनिलतुल मनाली, ऐ मेरे मुरीद डर मत, मेरा अल्लाह मेरा रब है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, कौन सा अल्लाह, प्यारा अल्लाह तेरा चाहने वाला, प्यारा अल्लाह तेरा चाहने वाला। ऐ मुरीदो डरो मत, जो अल्लाह हिसाब लेगा वो मेरा प्यारा अल्लाह है, वो मेरा प्यारा रब है। जो अल्लाह हिसाब लेगा वो मुझे बहुत चाहता है, मैं उसे बहुत चाहता हूँ, इसलिए तुम्हारी मासियत बाद में देखी जाएगी, अब्दुल कादिर की चाहत पहले देखी जाएगी। तभी इमाम अहले सुन्नत ने कहा, हाय रजा नारे तकबीर नारे रिसालत हुजूर सैयद नूर मियां साहिब क़िबला बिरादराने नारे तकबीर, प्यारा अल्लाह तेरा प्यारा अल्लाह। तो अपने रब की जात पर शहंशाह को भरोसा इतना है कि मैं जब मचलूंगा तो कुदरत मेरी बात को रद्द नहीं करेगी, बल्कि आवाज आएगी अब्दुल कादिर जिस जिस को चाहता है लेके चला जा, आज हम तेरी सदा पर, हमारी रहमत बाबे इजाबत, तेरी दुआएं बाबे इजाबत तक टकराएंगी और तेरी हर बात को कबूल करके हम तेरे मुरीदों को जन्नत में जगह का। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, शुक्र है रब्बे कदीर का, सुभान दामन है हमारे हाथ में पीराने पे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, पाक सरकार फरमा, किसी ने पूछा हुजूर अगर कोई और सिलसिले में मुरीद हो कादरी में ना हो और फिर आपसे अकीदत रखता हो तो समंदर समंदर होता है, कहने लगे जितने अकीदत वाले सब मेरे हैं। सुभान अल्लाह सुभान, फिर हम लोग तो अशरफी ठहरे। हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी को 114 सिलसिलों की खिलाफत हासिल। सुभान अल्लाह सुभान, 114 सिलसिलों की खिलाफत अकेले मखदूम पाक को हासिल। पता चला जो अशरफी होता है वो 114 सिलसिलों का फैजान बवास्ते सुल्तान गौसुल आलम तारिकुस सल्तनत कुदवतुल कुबरा महबूब यजदानी मीर कबीर सुल्तान सैयद मोहम्मद औहदुद्दीन मखदूम सैयद शाह अशरफ जहांगीर समनानी सामानी कुद्दसा सिर्रहु नूरानी नूर बख्शी रदियल्लाहु ताला अन्हु मखदूम किछोछा के वास्ते से 114 सिलसिलों का फैजान। सुभान अल्लाह सुभान, 114 में कादरिया भी है, 114 में, 114 में कादरिया भी है। तफसीलात में जाने का वक्त नहीं, अर्ज ये कर रहा था गौस पाक शहंशाह को, देखिए आप ये अबू सईद मखजूमी है जो खिलाने आते हैं कुदरत की तरफ से, यही आपके पीरो मुर्शिद भी हैं, इन्होंने ही आपको खिलाफत दी है, मगर गौस पाक की जिंदगी में एक मनसब वो भी आया कि इनके पीरो मुर्शिद खुद चल के इनके पास आए और सलाम करके कहने लगे, अब्दुल कादिर वो कोई और दौर था जिस दौर में हमने तुमको खिलाफत दी थी, आज हम तुमसे खिलाफत लेने आए। अल्लाहु अकबर, सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा औलिया, मलते हैं आंखें, इस मलते पर तकरीर हो सकती है। वाह वाह क्या बात, औलिया मलते हैं आंखें, सिर्फ इज्जत नहीं करते बल्कि मल के अपनी विलायत को मुस्तनद करते हैं। सुभान अल्लाह सुभान, औलिया मलते हैं आंखें, वो है तलवा तेरा। सुभान अल्लाह सुभान, पाक है
حضرت مخدوم پاک فرماتے ہیں خوبصورت بات, جبکہ یہ خود غوث العالم ہے. حضرت مخدوم پاک اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ اللہ نے اشرف کو یہ طاقت دی ہے, توجہ ہے آپ کی, فرماتے ہیں 27 رجب کو میں تمام ولیوں کو اپنے کچھوچھا بلاتا ہوں اور اللہ نے اشرف کو یہ طاقت دی ہے کہ جب چاہوں جس کی ولایت کو سسپینڈ کر دوں. یہ مخدوم پاک ہے. عبد الرحمان چشتی نے میرت الاسرار میں لکھا ہے کہ میں نے غریب نواز کے آستانے پاک پہ عرض کیا, حضور میں خضر سے ملنا چاہتا ہوں. عبد الرحمان چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بہت بڑے اللہ والے ہیں, انہی کی کتاب خود کی صاحب ہے, وہ خود صاحب مرت الاسرار ہے, ان کی کتاب کا نام مرت الاسرار ہے. انہوں نے ولیوں کا تذکرہ جمع کیا, اس میں حضرت شیخ عبد الرحمان چشتی بارگاہ غریب نواز میں پہنچ کے عرض کرتے ہیں, حضور سرکار غریب نواز کی روح اقدس سے عرض کرتے ہیں, حضور کرم فرمائیں, آپ ہندوستان کے شہنشاہ میں خضر سے ملنا چاہتا ہوں, خضر سے ملنا چاہتا ہوں. تو جواب آیا عبد الرحمان, خضر سے ملاقات کرنی ہے تو کچوچا شریف چلے جاؤ. عبد الرحمان چشتی کہتے ہیں پھر میں کچوچا شریف پہنچا نا تو میں نے دیکھا مخدوم پاک کے نیر شریف میں حضرت خضر خود وضو کر رہے ہیں. یہ غوث العالم ہے. اب یہ جب غوث اعظم پر لکھنے پہ آئے تو کہنے لگے اللہ نے عبد القادر جیلانی شیخ غوث اعظم کو وہ منصب عطا فرمایا, اللہ اکبر کی اس کی شان بے مثال ہے. اور فرماتے ہیں جملہ مخدوم پاک کا اس کا مفہوم پیش کر رہا ہوں, کہتے ہیں کہ جو کچھ طاقتیں آپ نے زندگی میں دکھائیں, اس پاک سرکار نے جو کچھ کرامتیں زندگی میں دکھائیں, اب جانے کے بعد یہ طاقت اور بڑھ گئی. مخدوم پاک فرماتے ہیں کیسے بڑی, کہتے ہیں ایک بشر کا ایک کرائٹیریا ہوتا ہے, آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, ایک انسان کی ایک حد ہوتی ہے, انسان کی ایک حد ہوتی ہے. آدمی کی روح کتنی بھی پرواز کرے لیکن بشری کثافت کہیں نہ کہیں حائل ہو جاتی ہے کہ ہے بشر. حضرت مخدوم پاک فرماتے ہیں جب دنیا سے چلے گئے نا تو یہ بشری کثافت بھی ہٹ گئی, اب یہ حد اور یہ سیما بھی نہ رہی. جب بشری کثافت کے ساتھ وہ 12 سال کی ڈوبی کشتی پلٹا دیتے تھے تو اب وہ کیا کچھ کر سکتے, جب وہ بشری کثافت کے ساتھ 300 مردوں کو قبروں سے ایک ساتھ اٹھوا دیتے تھے تو کہاں کی حکومت نہ چاہیں اٹھوا لیں. لیکن شرط کیا ہے, بس متقی بن جاؤ, کیونکہ غوث اعظم امام التقا والنقا. جو ہے آپ بات کو ختم کرنے کی طرف لے کے آ گیا, یہ غوث پاک ہے, ذات ایسی بنائی ان کی. یہ میں نے دو مثالیں دے دی, ایک معروف فرخی سرکار کی, ایک شیخ ابو سعید مخزومی کی. ایک علم ظاہر کے لیے لیجئے, امام احمد ابن حنبل کی قبر انور پر حضرت غوث پاک حاضر ہوئے اور جا کر حضرت امام احمد بن محمد بن حنبل کی قبر پر سلام پیش کیا. جب سلام کیا تو قبر شریف سے امام احمد ابن حنبل خود باہر آ گئے اور ایک خرقہ ایک جبا اس پاک سرکار کو تحفے میں دیا. آپ جبا گجرات سے منگواتے ہوں گے, کوٹا میں سلواتے ہوں گے. غوث پاک سرکار کی شان دیکھیے, ان کو جبا امام احمد ابن حنبل نے قبر سے نکل کے دیا اور جبا نکل کے دینے کے بعد امام احمد بن محمد بن حنبل نے کہا, اے شیخ عبد القادر ہم شریعت میں بھی تمہارے محتاج ہیں, علم طریقت میں بھی تمہارے محتاج ہیں. قدرت نے جب یہ لیول دیا نا, اب نہ ابن الجوزی کی بساط رہی, نہ کسی اور علامہ کی, فہامہ کی, محدث کی, کتب کی, قلندر کی, ولی کی, وغیرہ کی وغیرہ کی, کہ ان کے سامنے دم زدن میں بھی کچھ کہہ. اللہ نے یہ منصب دیا, لیکن غوث پاک بھی غوث پاک ٹھہرے. حضرت محمد کاکیز بہت بڑے اللہ والے, ایک ایسے اللہ والے تھے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے خواب میں کسی نے پوچھا تھا حضور محمد کاکیس کے حوالے سے آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں, تو حضور نے خواب میں فرمایا تھا قیامت میں جن ولیوں پہ میں فخر کروں گا اس میں ایک ذات محمد کاکیس کی ذات. بغداد شریف میں اس وقت خطیب محمد کاکیس کی ذات,
उस वक्त खिताबत उनकी होती थी और लोग उनकी तकरीर बैठ के सुनते थे। गौस पाक अपने पढ़ाई के दौर में जब गए ना उनकी तकरीर सुनने के लिए, तो मोहम्मद काकीस ने मिंबर पर बैठे बैठे अपने मुरीदों को उठाया का उठो और इस बच्चे को, इस जवान को बाहर कर दो महफिल से। उनके मुरीद उठे और गौस पाक को उन्होंने महफिल से बाहर कर दिया। मगर गौस पाक थे, हाँ आज तो जनाब माफ कीजिएगा अगर किसी को किसी बड़ी महफिल में पढ़ने का मौका ना मिले या किसी को कोई जुमला सख्त लग जाए तो या तो उसके नसब में शक हो जाता है या तो उसकी शेखी में शक हो जाता है या तो उसके तसव्वुफ पे पानी फिर जाता है वगैरह वगैरह वगैरह, लेकिन जो विलायत लेके आया है उसको भरी महफिल में बाहर कर दिया गया, भरी महफिल में बाहर कर दिया गया। गौस पाक ने ये नहीं कहा मैं भी इमाम हसन की औलाद हूं, गौस पाक ने ये नहीं कहा मेरी बशारत देने कायनात के मुख्तार मेरी माँ के ख्वाब में मेरे बाप के ख्वाब में आए थे, नहीं कहा ये नहीं कहा मैं विलायत लेके पैदा हुआ हूँ अपनी माँ के पेट से लोगों के सलाम को सुनता हूँ, कुछ नहीं। मुरीदों ने बाहर कर दिया, बाहर चले गए। थोड़ी देर गुजरी फिर आके बैठ गए, फिर हजरत मोहम्मद काकीस ने फरमाया उठाओ इस जवान को बाहर कर दो, फिर मुरीद उठे और मजहरे हुस्ने इमाम हसन हजरत गौसे आजम दस्तगीर को उठा के बाहर कर दिया। उस वक्त ने फिर जलाल नहीं दिखाया, तीसरी बार फिर आके बैठ गए। ऐसे कुछ नहीं मिलता है, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। लोग लोगों के हाल को देखते हैं पास्ट को नहीं देखते, और हाल को देख के हाल तक पहुंचने के लिए शॉर्टकट यूज करते हैं जिससे वो अपनी जिंदगी की बहुत सी खूबसूरतियां कट कर लेते हैं। आज मिसाल के तौर पर हुजूर शेखुल इस्लाम की जात है, लोग आज के शेखुल इस्लाम को देख रहे हैं लेकिन ये नहीं देख रहे हैं कि ये वही शेखुल इस्लाम है जो अशरफिया में जब पढ़ते थे तो बच्चे असर बात खेलने जाते थे और ये बैठ के शायरी करते थे। ऐसे नहीं जनाबे वाला मंजिलें मिलती है, बड़ी कठिन है डगर पनघट की, शहादत गए उल्फत में कदम रखना है। लोग समझते हैं कि आसान है मुसलमान होना, तवज्जो बात को खत्म करने लगा था, कहां तक पहुंचा था याद है कुछ आपको? अरे सुभान अल्लाह माशाल्लाह, वाकई कोटा में बहुत समझदार और बड़ी खूबसूरत फिक्र के लोग रहते हैं। तवज्जो है, सुन लीजिए। अब जब तीसरी बार आए ना शहंशाह बगदाद, तो जब तीसरी बार आए, दो बार भगा दिए गए, वापस कर दिए गए, उनको तो कोई क्या भगाएगा, लेकिन दो बार वापस कर दिए गए। जब तीसरी बार आए ना तो हजरत मोहम्मद काकीस खुद खड़े हो गए और फरमाया इनको करीब ले आओ, करीब ले आओ, करीब ले आओ। जब करीब लाए गए तो मोहम्मद काकीस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया लोगों दो बार इसलिए निकलवाया था ताकि इनके जब्त का भी इम्तिहान हो जाए और आप भी इस चेहरे को मुड़ मुड़ कर देख ले। अब इस चेहरे को देखो, ये कल मेरे बाद मेरे मिंबर पर होगा और ये बगदाद का खतीब आजम होगा और इसको वो मनसब मिलेगा जिसे मनसबे गौसियत कुबरा कहा जाता है। और एक बताऊं ये बात, इनकी अजमत इनकी शान ये होगी कि इनको कुदरत ऐलान करने का हक अदा करेगी कि ये ऐलान करेंगे कदमी हाजी अला रकबते कुल वली किल्ला, मेरा ये कदम हर वली की गर्दन पर। सुभान अल्लाह सुभान, नारे तकबीर, नारे रिसालत, असमत गौसे आजम, नारे तकबीर। अब गौस पाक की तरफ हजरत मोहम्मद काकीस पलटे और अपनी दाढ़ी पे हाथ रख के सरकार मोहम्मद काकीस ने कहा का अब्दुल कादिर, जब तुम उस आला मनसब पे पहुंच जाना तो मोहम्मद काकीस को भूल मत जाना। सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। एक दूसरे कलाम में कहा तू है वो गौस की हर गौस है शैदा तेरा, तू है वो गैस की हर गैस है प्यासा तेरा। सारे अक्ताबे जहां करते हैं काबे का तवाफ, काबा करता है तवाफे दरे वाला तेरा। शुक्र के जोश में जो है वो तुझे क्या जाने, खिजर के होश से पूछे कोई रुतबा तेरा। मजारे चिश्त मजरे चिश्त बुखारा वो इराको अजमेर, कौन सी किश्त पे
बरसा नहीं झाला तेरा, आज किस शहर में करते नहीं तेरे खुदाम, बाज किस नहर से लेता नहीं दरिया तेरा। कहते कहते यहाँ तक का ये यहाँ तक का जोश आ गया तो खा कहने लगे तू घटाए से किसी के न घटा है न घटे, जब बढ़ाए तुझे अल्लाह ताला तेरा। अक्ल होती तो खुदा से वो खुदा से न लड़ाई लेते, ये घटाए उसे मंजूर बढ़ाना तेरा। क्यों नहीं घटता? क्योंकि वरा पाना लका जिक्र का है साया तुझ पर, बोल बाला है तेरा, जिक्र है ऊंचा तेरा, हमारे नजदीक लेवल का हुक्म नाफिज है तेरा, खामा तेरा सैफ तेरी, दम में जो चाहे करे, दौर है शाह तेरा। सब लिख लिया, अब दुश्मनों का ख्याल आया तो कहने लगे दिले आजा को रजा, दिले आदा को रजा, तेज नमक की धुन है, एक जरा और छिड़कता रहे खामा तेरा। अगर पाक के जिक्र से किसी को जलन हो रही है तो फिर तेरा कलम ये जलन पैदा करता रहे। बिरादराने मिल्लत इस्लामिया, ये गौसे आजम दस्तगीर हैं, ये मैंने तीन चीजें आपके सामने रखी। इससे साफ जाहिर कि उस वक्त उस इलाके में बल्कि रूए जमीन में उनसे, रूए जमीन पर उनसे अफजल कोई नहीं। जो इल्मे जाहिर का दावा कर रहा, इब्नुल जौजी बहुत बड़े मुहदीस, बारगाह गौस पाक में आए, कुरान की तफसीर की बात हो रही है, हजरत गौस पाक ने कुरान की तफसीर सुनाई सात, तो वो सुनते रहे, हाँ मैं जानता हूँ, मैंने पढ़ा है, मैंने पढ़ा है, मैंने पढ़ा। अब फिर गौस पाक सरकार ने आठवीं तफसीर, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं हवाला के साथ, सनद के साथ एक आयत की चालीस तफसीर पढ़ी। सुभान अल्लाह। इब्नुल जौजी जैसे मुहदीस ने यहाँ सर रख के गौस पाक सरकार का चेहरा देखा। बड़े बड़े लोगों को जिस दरबार में बेहोशी आ जाती थी वो दरबार गौसे आजम सुभान खिजर अलैहिस्सलाम जिनकी तकरीर बैठ कर सुनते थे वो जात गौसे पाक की है। हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन की जात अक्दस जिस जात जिसकी महफिल में तरबियत के लिए तशरीफ लाती थी वो सरकार गौस पाक की जात। अल्लाह ने उन्हें ऐसा बना दिया कि अब कोई ये कह ही नहीं सकता कि मैं हक पे हूँ। अब ये हो गया कि जो अब्दुल कादिर कहेंगे वही सच है। सुभान अल्लाह, सुभान जो अब्दुल कादिर जिलानी कहेंगे वो सच है। अब जब ये कंडीशन हुई फिर आपने किस्सा सुना, ये गौस पाक फरमाते हैं मैं रास्ते से जा रहा था, एक कमजोर सा शख्स बैठा था, उसने मुझे आवाज दी कहा अब्दुल कादिर, मैंने कहा जी, हाथ पकड़ा मुझे उठाओ, मैंने हाथ पकड़ के उठा दिया, जब बैठा था तो बूढ़ा था, हाथ पकड़ के उठाया तो जवान हुआ। मैंने पूछा ये क्या मसला है, तो कहने लगे कि मैं कोई इंसान नहीं हूँ, मैं तो आपके नबी आपके नाना का दीन हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान, आपके आने से पहले बूढ़ा कमजोर हो चुका था, आपके आने के बाद फिर से जवान। सुभान अल्लाह, सुभान। ये है मज़हरे ज़ाते मुस्तफा शेख अब्दुल कादिर जीलानी, सारी जिंदगी दीन की खिदमत की, क्या की दीन की खिदमत। मगर अफसोस है, माफ कीजिएगा, अभी दावत खाने के लिए अगर इमाम साहब कहें कि चलिए भाई दावत खाना, सीए साहब कहें कि चलो दावत में चले, तो 20 लोग साथ चलेंगे, कहा जाए कि चलो मदरसा पढ़ने तो दो आएंगे, सही ये अकीदतें कहाँ चली जाती हैं? आप तो कहते हैं हम तो सैयदा के घराने में मर जाएंगे, कट जाएंगे, फलाना कर लेंगे, ढिकाना कर लेंगे, क्या है मदरसे तक नहीं जा सकते, आप मस्जिद तक नहीं जा सकते, मस्जिद तक नहीं जा सकते, ये कौन सा ईमान है जो मस्जिद तक नहीं ले जा पा? और बात कर हम करबला में होते तो इमाम हुसैन यूं कर देते, हम यूं कर देते, हम आप पे फिदा, झूठ बोल रहे, इमाम हुसैन से जुड़ बोल रहे। गौस पाक सरकार फरमाते हैं जो शख्स बेनमाजी है मैं अब्दुल कादिर उसे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन करने की भी इजाजत नहीं देता। आप कह रहे हैं हम कादरी हैं, फ्रॉड कर रहे हैं आप, अगर सच्चे कादरी हैं तो फिर नमाजी क्यों नहीं बन सके, कम से कम नमाजी बन जाते, कम से कम नमाजी बन जाते, कम से कम। मगर अफसोस दीन की जान तबसरे करवा लीजिए, चुनाव पर बातें कर लेंगे, मुख्यमंत्री कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा इस पर घंटों तकरीरें हो सकती हैं, घंटों टेलीविजन के सामने चुनाव की बातें सुनी जा सकती हैं, वर्ल्ड कप आ जावे तो सबसे बड़े क्रिकेटर हमारे माशरे में पैदा हो जाते हैं, लेकिन बात आए इबादतों की, बात आए अपने दोस्त को मस्जिद की तरफ लाने की,
बात आए दीन का काम करने की, मौलवी साहब आप करो, आपका दीन नहीं है क्या? क्या आप हुजूर की उम्मती नहीं है? अगर हैं आप हुजूर की उम्मती तो क्या उम्मती होने की हैसियत से आपका कोई फर्क नहीं बनता? कब दीन के काम की तरफ हमारी कौम के जवानों का रुझान होगा? कब उनकी सोच इस्लामी होगी? कब उनके दिल में यह ख्याल आएगा कि उठते बैठते खूब से खूब नेकियां जमा करें? कब उनके दिल में यह तड़प पैदा होगी कि हमें सच्चा गरीब नवाज का गुलाम बनना है, इसलिए हमें नमाज की आदत डालनी पड़ेगी? कब वो अपने रब को राजी करने के लिए अपने माँ बाप को की फर्मा बरदारी करेंगे? मगर अफसोस है हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। फिलिस्तीन जल रहा है, हिंदुस्तान का जो कुछ हाल है, लेकिन मुसलमान अपनी शादियों में नाचने से बाज नहीं आ रहा। लोग शादियों के मौकों पर लोन ले लेकर चूहों की दवा खा खा के मर रहे हैं, फिर भी झूठी शान और शौकत दिखाने से मेरी कौम के लोग बाज नहीं आ रहे। शादी का मौका छोड़िए, आप तो बर्थडे पार्टियों में लोन ले लेके लोग पार्टियां मना रहे हैं, और जितने अल्फाबेट्स हैं नाम में उतने केक कारों के बोनटों पर रख के उस पे मोमबत्तियां जलाकर और जनाबे वाला तलवार से केक काटा जा रहा। टीपू सुल्तान की तलवार ने तो अंग्रेजों की मिट्टी पलीद कर दी थी, और आपकी तलवार ब्रेड काटने के लिए, और वो भी बगैर धार वाली। अफसोस की बात, रोने का मकाम, कहां से मुसलमान कहां आ गए? अपनी निस्बतों को अगर मजबूत करना है, एक बात कहता हूं, ये जो दीनदार लोग बैठे हैं ना, इनसे भी दीन का काम लीजिए और इनके साथ दीन का काम कीजिए। अगर उम्मीद करते हैं ना कि अल्लाह की मदद आए, अगर दिल में ये तड़प है ना कि कुदरत की रहमत आए, मदद आए, अल्लाह ने साफ ऐलान फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम। ए ईमान वालो, अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। तो अल्लाह की मदद ही हमारा बेड़ा पार कर सकती है, और उसके लिए जरूरी है कि हम जैसे हैं वैसे दीन के लिए हाजिर रहें। तवज्जो है, जो पिंडाल के अंदर बैठे हैं वो भी सुने, जो बाहर बैठे हैं, ऐसा नहीं कि उनसे हिसाब किताब नहीं होगा, फरिश्ते हमारे उनके सेम है, ऐसा नहीं है कि कुछ अलग से फरिश्ते का सिस्टम रखा गया, नहीं। जो मुनकर नकीर हमारी कब्र में आएंगे वही तुम्हारी कब्र में भी आएंगे, जितने डरावने हमारे यहाँ होंगे उतनी डरावने तुम्हारे यहाँ भी हो सकते, हो सकता उससे ज्यादा ही हो जाए, हो सकता उससे कम हो, अल्लाह की पनाह अज़ाब कब्र से। लेकिन अर्ज क्या कर रहा था, हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर ने सारी जिंदगी दीन के काम में लगा दी, पलट के कभी घर नहीं गए। जब एक बार घर से आए थे, क्या कर रहे थे, क्या कर रहे थे, आखिरी बात अर्ज करूं, तकरीर कर रहे थे, और तकरीर करते करते एक जनाजा लाया गया, और जब जनाजा लाया गया ना, दीन की खिदमत गौसे पाक की जिंदगी में देखी आप, जनाजा लाया गया, बहुत से वाकये मेरे जहन के हाशिए पर थे, चाहता था ये भी सुनाऊं कि काबा तवाफ कैसे कर रहा था, चाहता था ये भी सुनाऊं कि जूता कैसे डाकुओं के सर पे पड़ा था, लेकिन ऐ रज़ा हर काम का एक वक्त है, दिल को भी आराम हो ही जाए, खिताब को भी इख्तिताम। उसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अनु खिताब फरमा रहे, और तकरीर करते करते जनाजा लाया गया, क्या हुजूर जनाजा पढ़ा दी, गौस पाक सरकार मिंबर शरीफ से उतरे, सुनिएगा जरा सा, और मिंबर शरीफ से उतर के शहंशाह बगदाद ने जनाजे की नमाज पढ़ाई, और जनाजा पढ़ा के वापस मिंबर की तरफ पलटने लगे, तो किसी ने पीछे से कहा, हुजूर आपके सगे बेटे का जनाजा है, कब्रिस्तान तक तो ले चलिए। गौस पाक सरकार ने फरमाया, मैं अपने नाना की उम्मत की खिदमत में, अपने नाना की दीन की खिदमत में लगाऊं, ले जाओ तुम दफन कर दो, मैंने जनाजे की नमाज पढ़ा के मगफिरत की दुआ कर। ये है दीन की खिदमत, बेटे के जनाजे में जनाजा पढ़ा के मिंबर पर आ रहे हैं। हमारे यहां किसका जनाजा उठ रहा है कि हम नमाज पढ़ने नहीं जा रहे,
हमारे यहाँ क्या बहाने आ गए कि दवाइयों का बहाना लेकर, शादियों का बहाना लेकर, दावतों का बहाना लेकर, दोस्ती यारी का बहाना लेकर हम मस्जिदों में नहीं जाते। अपनी जिंदगी में इनकलाब बर्पा कीजिए। अगर दीनदारी नहीं आई तो आप कभी भी अपने आप को संभाल नहीं सकते। हमारी ताकत फौज नहीं रही कभी भी, हमारी ताकत हमारी आबरू तलवार बाद में रही है, ईमान पहले रहा। इसलिए कि जहां तलवारें नहीं थी वहां खजूर के डंडों से मुस्तफा के जानशीनों ने, मुस्तफा के वफादारों ने लड़ाइयां की और दुनिया को बताया तलवार के बलबूते पर हम नहीं जीतते हैं बल्कि महबूबे अरबी के किरदार के बलबूते पर हमें जिंदगी नसीब होती और जीत नसीब होती। लोगों ने खजूर की शाखों को लेकर तलवारों से मुकाबला किया ना क्या बताने के लिए। अगर कोई तुम्हें यह समझाए कि साहब एटम बम नहीं है तो तुम फेल हो, तुम्हारे पास बंदूकें नहीं है तो तुम फेल हो, तुम्हारे पास जनाबे वाला अगर बम नहीं है तो तुम फेल हो, तुम्हारे पास तलवार नहीं है तो तुम फेल हो, नहीं, हमारे पैगंबर ने फरमाया अत्वाउ सलाहुल मोमिनीन, दुआ मोमिन का हथियार है। एक जुमले में कहूं, दुआ में वो ताकत है जो अमरीका के एटम बम में भी नहीं। अमेरिका का एटम बम किसी मुर्दे को जिंदा कर सकता है? अल्लाह वालों की दुआएं मरे हुए को जिंदा कर देती है। इसलिए अपने रब को अपने मालिक से मजबूत कीजिए और जन्नत में जाना है तो मुत्तकी बनिए। अल्लाह फरमा रहा है जन्नत मुत्तकियों के लिए सजाई गई। और दूसरी आयत मैंने पढ़ी थी, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। अल्लाह पाक हमें और आपको यहाँ भी सच्चों में रखे, वहां भी सच्चों में रखे, यहाँ भी कादरियों में रखे, वहां भी कादरियों में रखे। कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठा कदरे अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते। यार जिंदा, सोहबत बाकी, दरमियाने गुफ्तगु, कोई जुमला गैर शरई निकल गया हो आप सबको गवाह बनाकर अपने मालिक की बारगाह में रुजू करता हूँ। अस्तग़फिरुल्लाह तआला रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीकला व अशहदु अन्न सय्यदना मुहम्मदन عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ماہ مدینہ اپنی تجلی عطا کرے یہ ڈھلتی چاندنی تو پہر دو پہر کی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ